हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। तो फिर मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि मैं एक बार ट्रेन में ट्रैवल कर रहा था। फर्स्ट एसी मेरी सीट थी, तो फिर उस टाइम थोड़ा मैं बीमार था, तो इसलिए मैंने ऑनलाइन खाना ऑर्डर किया था आईआरसीटीसी के ऐप से। और मैंने कैश ऑन डिलीवरी रखा था, ये अच्छा था। तो फिर जब मैंने स्टेशन जो आया था, जिस स्टेशन में खाना मिल रहा था, वो जैसे स्टेशन पार हुआ तो फिर मैंने कॉल किया कि खाना नहीं आया। तो उन्होंने बोला कि खाना तो डिलीवर हो चुका है। तो फिर शायद वो जो डिलीवरी बॉय था, उसने किसी और को डिलीवरी दे के चला गया। ये पता नहीं कैसे होगा, मुझे